Guys, this is well back with a new video. So today I'm Vijay Sales. Today I'm going to show you only just fridge special offer on Sunday Vijay Sales. सो गाइस सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा बड़ा वाला फ्रिज। ये जो फ्रिज है डबल डोर का फ्रिज है, ब्लैक कलर का फ्रिज है। यहाँ पे आपको एलजी, ये वाला जो है एलजी फ्रिज है, एलजी का फ्रिज है। ये एक्चुअली इसमें इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही कम आता है, तो इट इज़ वेरी ब्यूटीफुल लुक्स। inside you can see there is a lot of shelves as there, and see the price 41,699 is off Vijay Sales. 1,40,000 1,14,000 is the real price. This is another one. This is a white color LG fridge. This is also discount in this fridge. Also discount is there, so you can check it out. ठीक है, इसका भी शेल्फ्स अगर जो काफ़ी अच्छा है, आप इसका प्राइस देख लीजिएगा। ठीक है, इसका 30,690 इज ऑफ एंड EMI ऑल्सो यू कैन गेट इट हियर। ठीक है, और आपके पास अगर HDFC और SBI का क्रेडिट कार्ड है देन ऑल्सो यू कैन गो फॉर इट, देयर विल बी लॉट ऑफ मोर ऑफर। ठीक है, तो ये देखिए, ये भी है, ये भी जो है ये डबल डोर का है फ्रिज है। इसके बाद आपको दिखाऊंगा मैं 4 डोर का, 4 डोर्स का है ये, सॉरी ये भी यही है, 4 डोर्स का फ्रिज है। आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे जो है डिप है, ऊपर जो है फ्रिज है, नीचे वाला फ्रीजर है। ठीक है, तो इसका जो प्राइस है इसको भी आप देख लीजिएगा। ठीक है, इसमें 31,990 ऑफ। हर एक फ्रिज में इन लोगों ने ऑफ दे रखा है, और स्पेशली जो है विजय सेल्स में जो कैसे ना कि संडे को इन लोगों का और दूसरा ऑफर रहता है। मुझे नहीं पता कि कैसे सिर्फ ओनली ऑन संडे जो है, बाकी डेज जो है ऑफर रहता ही है, और फिर ऑन संडे देयर विल बी मोर ऑफर। ठीक है, तो आप लोग अगर प्रेफर करते हो कि तो आप अगर 2 दिन जाना चाहते हो तो सैटरडे जाके आप देख सकते हो एंड संडे जाके आप ले सकते हो, क्योंकि मैं ये बताना चाहूँगा कि सैटरडे को जो है इन लोग ऑफर नहीं रखते, सिर्फ संडे का ऑफर रखते हैं। ये जो है 10 ईयर्स का है, और सेकंड थिंग ये जितने फ्रीज है आपको 10 ईयर्स 20 ईयर्स का गारंटी है इसका। तो मेरे हिसाब से 20 ईयर्स एंड 10 ईयर्स इज़ मोर देन एनफ फॉर ए फैमिली। ठीक है, और इतना साल तो कोई रखते भी नहीं है, और इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत ही लेस आएगा। और आपको छोटा भी फ्रिज चाहिए तो छोटा भी फ्रिज आपको मिल जाएगा। यहाँ पे काफ़ी फ्रिज है, फ्रिज। और विजय सेल्स में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, विजय सेल्स में आपको ये बताऊंगा कि फ्रिज ही ज़्यादा है, आधा विजय सेल्स में सिर्फ फ्रिज है। बाकी सामान भी है, जो बाकी मटेरियल्स, बाकी एक्सेसरीज भी है, बहुत काफ़ी कुछ है, मगर यहाँ पे जो फ्रिज काफ़ी कुछ है। फ्रिज, वॉशिंग मशीन एंड टीवी विल बी देयर इन विजय सेल्स, बहुत सारा। ठीक है, तो सो गाइज मैं आपको ये रिक्वेस्ट करूँगा, तो आप जब भी आप लेना चाहोगे ना, तो फिर आप संडे को जाइए। संडे को ज़्यादा स्पेशल ऑफर रहता है, मोस्ट स्पेशल ऑफर रहता है, मोर ऑफर रहता है बाकी डेज से। ठीक है, तो आप जाइए एंड शॉपिंग कीजिए, एंजॉय योर शॉपिंग। So guys, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब हो, तो बता वीडियो अपलोड कर सबसे पहले मिल जाए आपको।